अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम् अच्युतं केशवं। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी खांसी का एक ऐसा नुस्खा, आपको कितनी भी पुरानी खांसी हो एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके लिए आपको ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए। ये 20 काली मिर्च है और 20 लौंग्स हैं और ये हैं तुलसी की पत्तियाँ। आप मैंने काउंट तो नहीं की, लेकिन एक मुट्ठी हैं, फ्रेश बिल्कुल तुलसी की पत्तियाँ हैं ये देखिए। और इसमें और ये है हनी। लास्ट में हम इसमें हनी मिलाएंगे जब काढ़ा बन जाएगा। जो डायबिटिक पेशेंट हैं या मीठा नहीं खाना पसंद करते तो वो लोग हनी को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप हनी डाल के पिएंगे ना तो उससे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा ये। और ये देखिए, इसमें हम डालेंगे 2.5 गिलास पानी और जब इस पानी में उबाल आ जाएगा तब हम इसमें तुलसी डालेंगे। ये देखिए, पानी में उबाल आ गया है और अब मैं ये तुलसी धो लेती हूँ। धोने के बाद मैं देखिए, अब मैं इसको डालूँगी इसमें। ये मैंने अच्छे से धो ली है तुलसी की पत्तियाँ। ये देखिए, पानी में उबाल आ गया। उबाल आने से पहले नहीं डालना इसको, उबाल आ जाएगा तब आपको इसको इसमें डालना है। और ये इसके बाद अब आपको अब इसमें जब दूसरा उबाल आएगा तब आपको इसमें लौंग और काली मिर्च उन्हें कूट कर डालना है। ये मैंने दोनों को कूट लिया है एक साथ और इन्हें हम अब एक उबाल और आ गया, अब इसको हम डालेंगे। हम इसको 15 मिनट तक स्लो गैस पर पकाएंगे जिससे ये पानी आधा रह जाए। ये देखिए, और अब ये बन के रेडी हो गया है। ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है इसके अंदर। और आपको अगर कितनी भी तेज खांसी उठ रही हो उसी टाइम अगर आप पी लेंगे ना इसको, बना एकदम खांसी ठीक हो जाएगी। और आप इसको, अगर आपकी पुरानी से पुरानी खांसी है तो आप इसको 5 दिन पी लीजिए, 2 टाइम, मॉर्निंग इवनिंग। मॉर्निंग आपको खाली पेट पीना है, ये मैं गारंटी देती हूँ। ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है। आपकी कैसी भी खांसी हो, कैसा भी आपको कफ हो, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स, बताइए आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी और आपको कितना लाभ मिला।